चुका है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं। ठंडा हो चुका है, अब मिक्सर जार में सारी चीजों को डाल देंगे। साथ में नमक डाल देंगे और आमचूर पाउडर। ये देखिए चटनी बनके तैयार हो गई है, बहुत ही बढ़िया बनी है। चलिए इसे निकाल लेते हैं। एकदम जबरदस्त बनी है। आप इसे जरूर ट्राई करें और कमेंट करके